आज ना मैं बहुत खुश हूँ क्योंकि मैंने फाइनली एक ऐसी चीज़ 10 मिनट में मंगा ही ली जिसका मुझे बहुत सालों से इंतजार था। बहुत से लोग इसे देख के हंसेंगे भी और बोलेंगे कि क्या ही बड़ी चीज़ है, बट मेरे लिए मैंने इंस्टामार्ट से अंडर 500 में ये चकाचक मैजिक मॉप की हम पोचा भी बोलते हैं देसी भाषा में, ये ऑर्डर किया था। अभी तक मैं बैठ के पोचा लगाती थी और बहुत ही ज्यादा टाइम लगता था, लेकिन फाइनली मैंने इसके बारे में देखा एंड आई थॉट लेट मी ऑल्सो। इसमें दो सेक्शन होते हैं, एक जिसमें आप पानी में भिगो सकते हो, दूसरा आप जिससे ड्रेन कर सकते हो, वो भी स्टेनलेस स्टील का आता है। तो मुझे ओवरऑल बहुत ही सही लगा अंडर 500 में। और सबसे बड़ी चीज, घर के जो बड़े लोग होते हैं ना, उनके लिए बहुत डिफिकल्ट होता है बैठ के पोछा लगाना क्योंकि दर्दें इतनी होती है, तो उनके लिए बहुत ईजी वे है, इससे क्लीनिंग बहुत जल्दी हो जाती है।